अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद कैसर शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कैसर गोट्स फार्म के नाम पर। तो व्यूवर्स, आज मैं जमलेरा बकरा मंडी में मौजूद हूँ और भाई नदीम के पास मौजूद है माशाल्लाह तकरीबन 4 से 5 मंथ वाले ब्रीडर टाइप मक्खी चीने नर। तो इंशाल्लाह 1 बाय 1 मैं आपको चेक भी कराऊंगा, साथ में इनकी एज भी बताऊंगा और इनकी क्वालिटी से भी आपको आगाह करूंगा। लेकिन उससे पहले छोटी सी आपसे गुजारिश है, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल कैसर गोट्स फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है, साथ में घंटी के बटन को लाजमी दबाना है ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। तो व्यूअर्स, ये देखें माशाल्लाह पहले नंबर पर नदीम भाई बकरा चेक कराएं। ये 3 बकरे हैं लेकिन पहले नंबर पर बकरा चेक करें माशाल्लाह। इसकी एज की बात की जाए तो 5 से 6 मंथ इसकी एज है। वाइट आइज में है, लंबे कानों में है, झालर पट्टी भी बेहतरीन ज़बरदस्त। ठीक है व्यूअर्स, तो माशाल्लाह ये आता है पहले नंबर पर। अब चलकर आपको चेक कराता हूँ दूसरे नंबर पर, इंशाल्लाह इनके साथ साथ रेट भी आपको बताऊंगा। जी व्यूअर, तो दूसरे नंबर पर माशाल्लाह बकरा चेक करें, मक्खी चीनी नस्ल का माशाल्लाह बेहतरीन हो गया। ठीक है व्यूअर्स, तो इंशाल्लाह लास्ट में इनका रेट भी पूछेंगे, आपने मेरे साथ जुड़े रहना है। जी व्यूअर्स, तो माशाल्लाह तीसरे नंबर पर देखें, दूसरे नंबर वाला और तीसरे नंबर वाला भाई नदीम कह रहे हैं कि ये दोनों भाई हैं और पहले नंबर वाला वो अलग है। ठीक है, तो इंशाल्लाह आप चलकर पूछ दे। तो नदीम भाई क्या हाल है, ठीक हो? नदीम भाई पहले नंबर वाले का क्या लेना है? नहीं यार 35 रेट ज्यादा ना किया करें यार, वो ले आए ना बकरा, इसका आपने क्या लेना है? 30,000 का। ठीक हो गया, प्यार मोहब्बत भी हो जाएगा, इसमें मसला इधर आपकी गारंटी होगी। जी नदीम भाई, तो इनका क्या लेना है दोनों भाइयों का? फाइनल बताएं 45,000, 22,000, 5,500, प्यार मोहब्बत भी हो जाएगा। ठीक है, मोबाइल नंबर बताएं। 0302 6577 231। ठीक हो गया। जी व्यूअर, तो माशाल्लाह ये देखे एक भाई के पास माशाल्लाह बकरे हैं, ये भी आपको चेक कराता हूँ, ये भी बहुत ज़बरदस्त है, ये देख लें और मुनासिब रेट में है। तो कितने हैं भाई आपके पास? 2 बकरे हैं, दोनों ही बकरे हैं ना? ठीक है, तो ये पहले नंबर पर है और दूसरे नंबर वाला चेक कराएं। जी व्यूअर, तो ये मेरा उस्ताद घराना भी है और माशाल्लाह ये उनके पास ये 2 बकरे हैं। तो आप जो है ना मेरी गारंटी पर ये बकरे ख़रीद सकते हैं, किसी किस्म का कोई नुक्स ऐब नहीं होगा। ठीक है, तो रेट पूछ लेते हैं, दोनों का क्या लेना है? 50,000। जी व्यूअर, तो 35,000 में ये मिलेंगे। 6 से 7 मंथ इनकी एज है। मोबाइल हाँ, दोनों का 50,000 ना 25,000 में। तो व्यूअर्स ये ना 25,000 में मिलेंगे आपको। ठीक है, दोनों का 50,000। मोबाइल नंबर बताएं। 0301 1641 037। और भी इस रेट में मोहब्बत होगी। जी व्यूअर्स, तो 25,000 रेट बोल रहे हैं, लेकिन जब आप राब्ता करोगे तो और भी प्यार मोहब्बत हो जाएगा। 6 से 7 मंथ इनकी एज है। जी व्यूअर, तो माशाल्लाह ये 2 बड़े बकरे एक भाई के पास मौजूद हैं। तो इंशाल्लाह ये देखे ब्राउन कलर में, बिल्कुल ब्राउन कलर में, वाइट आइज में। ऊपर करें। ठीक है व्यूअर्स, पहले मैंने आपको छोटे बकरों की लाट चेक कराई है। ठीक है, 3 बकरे भाई नदीम के और 2 बकरे मेरे उस्ताद के थे। ठीक है, तो ये देखे माशाल्लाह ये बकरा ब्राउन कलर में बेहतरीन, मुंह से खीरा है व्यूअर्स। ठीक है, तो दूसरा बकरा चेक कराएं, दूसरा। जी व्यूअर, तो दूसरे नंबर पर माशाल्लाह बकरा चेक करें, ज़बरदस्त क्वालिटी में, बेहतरीन माशाल्लाह, फुल हाइट लेंथ और माशाल्लाह वेट में। तो इनका रेट पूछ ले। दोनों का क्या लेना है भाई आपने? दोनों का जी व्यूअर, तो ये 42,000 500 में एक बकरा लगेगा। तो अब आप मुझे इजाज़त है, इंशाल्लाह मुलाकात करूँगा नेक्स्ट वीडियो में। तो उस वक्त तक अल्लाह हाफिज़।